जय भारत जय संविधान। मेरे सभी भाइयों और बहनों को मेरा जय भारत जय संविधान। आप लोग यहाँ तहसील में क्या करने आए हैं? बैठने आए हैं? नहीं, हमारा जमीनी मैटर है ना। हम लोग जमीन लेने आए हैं। अब एसडीएम साहब वसूली करने चले गए हैं, वो पैसा वसूलने चले गए हैं। हम लोग दिन रात दूसरों के खेतों में काम करते हैं, मजदूरी करते हैं, और जब तहसील में आ जाते हैं तो भागने लगते हैं। कितनी लापरवाही है हमारे समाज में। आप भी सुधर जाओ, वरना गोरू जैसे आज मोदी जी खुले आम घूम रहे हैं ना, हम लोगों के पिछवाड़े में मारा जाएगा और हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। आज गोरू जैसे गैया भैंसिया सब टहल रहे हैं ना, उसी तरह उसी नौबत पे हम लोग आ गए हैं इस कगार पे। हम यही चाहते हैं, देखो एसडीएम साहब अभी तक कोई नहीं आया हमारा ज्ञापन लेने। उनको पता है कि लोग चिल्लाएंगे और चले जाएंगे। हम ताला बंद करने के लिए तैयार है आप लोग ना। हम अभी ताला मंगवाएंगे और तुरंत बंद करेंगे, तहसील नहीं चलने देंगे। तहसील को हमको नहीं चलने देंगे, क्योंकि हम इसीलिए जमीनी के लिए आए ना। यहाँ जमीनों का काम होता है। जब हमारा कोई काम ही नहीं होगा तो भाई तहसील क्यों चलेगी? ये बिल्डिंग किसने बनाई है? हमारे लोगों ने। ये जो बैठे हैं कौन लोग बनाए हैं? हमारे लोगों ने। जब हम ही सब लोग बनाए हैं तो यहाँ बैठने वाला कौन है? हम लोग बैठेंगे ना। यहाँ यही बनाएंगे, यही खाएंगे, यही रहेंगे, और बाकी यहाँ कोई रहने नहीं देंगे किसी को। हम लोग ताला लाख कर देंगे। डीएम साहब को मेरा यही रिक्वेस्ट है, अगर आप 8-10 मिनट में 15 मिनट में आ जाएंगे तो आ जाएंगे, अन्यथा हम ताला मंगवा चुके हैं। अब हम ताला लगाने के लिए तैयार हैं। आप जो करना है, चाहे जितना FIR करो, चाहे जो भी करो, हम सब करने के लिए तैयार। हमारी आधी आबादी है, हम सब लोग लड़ने मरने के लिए तैयार हैं। 75 साल 76 साल हो गए आजाद हुए, लेकिन हम अभी तक आजाद नहीं हुए। आजाद हो क्या? आजाद हो क्या? अगर आजाद होते तो यहाँ रोड पे चलने के लिए क्या मजबूर होते का? नहीं ना। हम अभी तक आजाद नहीं है। हमारे महिलाओं के साथ अत्याचार होता है, बेटियों के साथ अत्याचार होता है, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं। अभी एक बहन बताई ना कि हम कई दिनों से चक्कर काट रहे हैं, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं। हाँ भी जिस दफ्तर में बैठते हैं ना, वहाँ भी दुर्व्यवहार होता है। हम जानते हैं। हमारे जो समूह के महिलाएं जो बैठे हैं ना, उनको हमें आग्रह करना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, कोई पैसा नहीं जमा करेगा। जो जमा करे, जो दिया है वो आकर यहाँ ले, तब जमा करना है, अन्यथा कोई पैसा नहीं जमा करने वाला। खाने वाला वो लोग, करने वाले हम लोग हैं, खाने वाला वो लोग बैठे हैं। तो काहे भैया, हम कमा सकते हैं, कर सकते हैं, तो खा नहीं सकते? खा सकते हैं ना। तो काहे ऐसा कर रहे हैं? हमारी ये नाइंसाफी ये लोग कर रहे हैं, हमारे साथ नाइंसाफी कर रहे हैं। हमको अब सतर्क हो जाना है। अब हम किसी के सहारे नहीं रहना है, और न ही किसी नेता, विधायक, सांसद, प्रधान, किसी के भरोसे नहीं रहना है। हमको सीधे अपना काम स्वयं करना पड़ेगा। हमको हर राजनीतिक में, शिक्षा में, हर जगह जहाँ भी हो, शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा, सब में हमारा हक हिस्सा मिलना चाहिए। हमें राजनीतिक में भी हिस्सा मिलना चाहिए। हमको खेत में, अरे भैया हमको नौकरी नहीं दे रहे हो तो कम से कम खेत वही 5 बीघा दे दो। हम काम करना, दूसरों के खेतों में काम करते हैं तो कम से कम अपने खेतों में काम करेंगे। काहे दूसरे के खेतों में काम करें? काहे हम मजदूर बने? हमें जीवन में 75-76 साल हो गए आजाद हुए, अभी तक हम आजाद नहीं हुए। अब तुम कहे आजाद है, देश आजाद है, कहाँ आजाद है, कहाँ आजाद है? हमको समझना होगा, हमारे संगठन को समझना होगा। हम इसीलिए सभी महिलाओं से यही अनुरोध करते हैं, आप लोग साथ दो। हमें अभी SC/ST का दर्जा नहीं मिला है, हमें अभी कभी जनगणना नहीं हुआ है कहीं। हम कोल जाति के हैं, मुसहर जाति के हैं, बेनवंश जाति के हैं। हमको जात सूचक नाम से गाली दिया जाता है। दिया जाता है कि नहीं? दिया जाता है। दिया जाता है ना। तो हमको अब इन लोगों को ऐसे मारना है, जो हमारे बीच में आएगा, नेता, विधायक, सांसद, जो भी आए, हमको चप्पल से मारना है, घसीट के मारना है, कालर पकड़ के मारना है।
हमारे द्वार पे कोई नहीं आएगा, नेता विधायक तक आएगा तो वही जो हमको 5 बीघा जमीन देगा वही आएगा, अन्यथा रहने दीजिए। हम खुद सरकार अपने से बनाएंगे, हम खुद तहसील चलाएंगे, ब्लॉक चलाएंगे, ये जो भी होगा। हम सरकार घर चलाना जानते हैं, समाज चलाना जानते हैं, तो हम भी ये देश चलाना जानते हैं। हम देश चलाने के लिए तैयार हैं। आप लोग हट जाइए स्कूटी पर से। आप लोगों को शर्म आनी चाहिए इन बहन बेटियों को सड़क पे घुमाने में। हमारी इज्जत कहाँ है? हमारी इज्जत नहीं है। अगर इज्जत होती तो हम भी 4 घूंघट काट के हम भी अंदर बैठे रहते ना। इज्जत नहीं है। लोटा लेके हम बाहर जाते हैं, प्रधान रहता है 12,000 रुपया आता, उसमें भी खा लेता। हमारी लाइटिंग सही से नहीं बन पाती, आवाज का पैसा आता है वो भी खा के उलट जाता है। हमारा घर नहीं बन पाता, तो क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? हमारा जो अनपढ़ समाज है इसके वजह से हो रहा है। हमारा समाज जागरूक नहीं, पढ़ा लिखा नहीं है हमारा समाज ना, इसीलिए हमारे समाज को सब जगह से दबाया जा रहा है। हम यही कहना चाहते हैं, आप लोग देखो डीएम एसडीएम साहब नहीं आएंगे, अब हम लोग यही घर बनाएंगे और ताला मंगाए हैं। चलो ताला बंद करने के लिए आप लोग तैयार है ना? हाँ चलो ठीक है, हम तैयार हैं, चलो ताला बंद करते हैं। मैं इसी से अपनी वाणी को विराम देती हूँ और मेरी सभी बहनों से यही अनुरोध है कि हम यही चाहते हैं कि हमारे महिलाएं के जो पीड़न हो रहा है और जो खेत सब लोग हंसी उड़ाते हैं ना कि हंसी हो रही है, 5 बीघा जमीन ले लो, 5 बीघा जमीन। हम जमीन क्या, उनको हम जहाँ तक पहुँचाना जानते, हमारे जो मुसहर भैया हैं, भाई लोग बहन हैं, हम उनको दिल्ली पहुँचाना चाहते हैं। आप लोग साथ देंगे ना, जब हमारा आदमी दिल्ली पहुँच जाएगा